अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सदफ रज़ा शम्सी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SSR व्लॉग। और जैसा कि आप जानते हैं कि आम का सीज़न शुरू हो चुका है और सिंध का जो आम है वो इस टाइम अरूज पे है। और हम भी लोड करने आए हुए हैं यहाँ टंडोला यार वाली साइड पे। ये पेटी ये देखें, ये पेटी भरी हुई है। ये अभी हम जा रहे हैं मर्दान। और इसका जो मरहला शुरू होता है, ये देखें, ये इस साइड पे आम तोड़ने का काम शुरू है। ये भी आपको चेक करवाते हैं नज़दीक जाके। पक्ष जो कि पंजाब वाली साइड पे हमारे साथ तोड़ते हैं वो तरीका उनका अलग है, यहाँ पे जो है वो तरीका अलग है। ये देखें, ये जो कुंडे बने हुए हैं ना इनके, हमारे पास जो पंजाब में होते हैं उसका नीचे से वो हम उसको छज्जा भी बोलते हैं और जाली समझ लें, वो लगी होती है। लेकिन यहाँ पे एक और सिस्टम है, ये एक बंदा तोड़ेगा, दूसरा यहाँ नीचे इसको काबू करेगा इस कट्टे में। बल्कि कट्टे के अंदर इन्होंने ना 2 लकड़ियाँ डाल के बस इसको नीचे देना है। ये खुद ब खुद ही उस पर लग के और नीचे ज़मीन पे ये गिरते रहेंगे। ये देखें, ये अगर दूर खड़े हो ना तो ये बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आती है, क्योंकि ये देखें, ये दूर से सुने तो पता चलता है कि जैसे किसी ने किसी चीज़ की तोड़ फोड़ शुरू की हुई है। ये आवाज़ें आप सुन रहे हैं, ये देखें, ये ऊपर से बंदा डालता है और नीचे इसके काम है। ये जितनी इसको तेज़ी से पकड़ेगा ये आवाज़ आएगी। ये देखें, ये अगर आप दूर खड़े हों तो इससे ये आवाज़ ऐसे महसूस होती है कि जैसे किसी ने कोई फायर वगैरह किया हो। हमारी दूसरी गाड़ी भी साथ है, वो दूसरे साथ वाले बाग से लोड कर रहे हैं। और ये मामा साजी बैठे हैं यहाँ पे मज़े से। इनको गर्मी ने काफ़ी ज़्यादा तंग किया हुआ है। ये देखें, ये पसीने में शराबूर हैं। अच्छा, तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी। हमारा है इरादा कि यहाँ से लोड करेंगे, उसके बाद जाके ट्यूबवेल पे नहाएंगे, क्योंकि आजकल काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ आ रही हैं यूट्यूब पे। व्लॉगर्स ने नहाने की वीडियो डाली हुई हैं और काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ भी आ रहे हैं उनको। हम भी देखते हैं कि हमारे ये मामा साजी को और बाकियों को कितने व्यूज़ मिलते हैं नहाने की वीडियो में। इसी वीडियो के एंड में आपको वो क्लिप भी नज़र आएंगे जहाँ नहा रहे हैं। और आप देख सकते हैं वहाँ से तुड़ाई के बाद ये देखें, ये इन टोकरों में लेके आते हैं माल यहाँ पे। उसके बाद यहाँ छांटी का मरहला शुरू है। छांटी होने के बाद यहाँ ये देखें, ये भराई हो रही है। और ये हमारे भाई आए हुए हैं पंजाब से, मुजफ्फरगढ़ वाली साइड से। उसके बाद ये ऊपर फटी लगाते हैं और मार्का लगाया जाता है, लाट लिखी जाती है। ये भाई जैसे अभी लिखाई कर रहे हैं इस पर। और साथ ही साथ ये देखें, इस पे स्टिकर कैसे लगाए जाते हैं। ये छोटे भाई स्टिकर लगा रहे हैं इसको। एक ये भी हैं, ये देखें। स्टिकर लगाने से थोड़ी सी खूबसूरती आ जाती है। जब इसका कलर जो है ग्रीन से येलो होता है तो ये थोड़ा सा ज़्यादा खूबसूरत नज़र आता है। माशाल्लाह, ये तकरीबन 12 किलोमीटर में ये बाग मौजूद है। अब हम पूरा बाग तो आपको दिखा नहीं सकते, काम दिखा सकते हैं। ये 3-4 जगहों पे काम हो रहा है यहाँ पे। तो पीछे भी 2-3 जगहों पे हो रहा था। हमारी गाड़ी एक पीछे खड़ी है।